कॉलेज में कार एसी ठीक करती वक्त धमाका हो गया, गैस सिलेंडर फट गया। लोको पायलट को समझाया कि भाई ट्रेन मत रोका करो, आने जाने वालों के लिए दिक्कत होती है। फिर पहुंचे कॉलेज, फिर थोड़ा दिखावा किया पढ़ाई का और शुरू किया असली कांड। ये देखो कार एसी में गैस भर रहे हैं, टेक्नीशियन बंदा बनने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। प्रैक्टिकल करते करते दिमाग में शॉर्ट सर्किट हो गया, गर्मी बहुत पड़ रही है। दिमाग का सीपीयू ठंडा करने के लिए हमने आइसक्रीम खाई, हम सभी ने आइसक्रीम खाई। अब चलते हैं फिर से सीपीयू को गर्म करने के लिए, क्योंकि छुट्टी हो चुकी है। कार एसी टॉप अप की फुल वीडियो देखने के लिए टॉप अप कमेंट करो और लाइक और सब्सक्राइब करो, वीडियो बना के डाल देंगे।